हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो मैं अभी बस एक्चुअली मैं गेम खेल ही रहा था काफ़ी टाइम से। और मेरे ना माइक में बड़ी ही मोटी साउंड आ रही थी, मतलब। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। शायद ये करके आ जाएगा। हेलो। अगर आपको इसमें जू करके कुछ साउंड आ रहा है तो आई थिंक ये ही सेटिंग थी। तो जब आप ओबीएस में अगर आप लोग सेटिंग कर रहे हैं ना, और ओबीएस से अगर आप लोग वीडियो बना रहे हैं, रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो यहाँ पे ऑडियो मिक्सर में जाना है, यहाँ पे चेक करना। मेरे इसमें ना ये वाला यहाँ पे भी ऑडियो ऑन था। एक ये मेरा माइक ऑक्स वाला भी ऑन था। एक मेरा ये माइक टू ऑक्स भी ऑन था। तो ये सब ना आप इनको म्यूट कर देना। इन सबको यहाँ पे म्यूट ही कर देना अगर हो सके तो। अगर आप इसको म्यूट कर देंगे, यहाँ पे कैंसिल का होता है ऑप्शन। नहीं होता। तो इसको कैंसिल करके रखें, इनमें से कोई सा भी एक चला लेना। वैसे जो सा आपका माइक लगा हुआ है ऑक्स वाला, वो एक चला लोगे ना, तो आपका साउंड ठीक हो जाएगा। एक मिनट, ये तो ऑफ ही है। चलो, आई थिंक आपको पता चल गया होगा कि इसका साउंड कैसे करेक्ट करना है। मैं एक बार वीडियो में भी देख लेता हूँ।